अमृतसर हादसा पूरे देश को गमगीन करके चला गया। दशहरे के दिन ही हुए हादसे ने पूरे भारत को चौंका कर रख दिया। इस हादसे ने एक साथ 61 लोगों को अपनी चपेट में ले लिया और कई घायल हो गए। हालांकि इस हादसे में एक किस्मत वाला भी मौजूद था जो पूरे परिवार के साथ ट्रैक पर ही था, लेकिन उसकी किस्मत ने एक सेकंड में उसको बचा लिया। आइए बताते हैं वो वाकया जिसको जानकर आप भी दंग रह जाओगे। ये है वो किस्मत वाला। दोस्तों, जिस किस्मत वाले की हम बात कर रहे हैं उसका नाम पवन है। ये भी अमृतसर के जौड़ा फाटक के पास हुए हादसे के दौरान ट्रैक पर मौजूद था। सबसे बड़ी बात है कि इसकी छोटी बच्ची इसके कंधे पर थी और बगल में ही पत्नी खड़ी थी। सामने से काटते हुए गुजरी ट्रेन जब सभी रावण दहन के मजे ले रहे थे, उसी समय सामने वाले ट्रैक पर जालंधर एक्सप्रेस आ गई और लोगों को काटते हुए निकल गई। अपने सामने हुए इस मंजर के बाद इसका पूरा परिवार स्तब्ध रह गया। ये सब भी सामने वाले ट्रैक पर ही खड़े थे। अचानक से उस ट्रैक पर भी पहुंच गई ट्रेन। दोस्तों, जब तक ये संभल पाता, इसको अचानक से लगा कि जिस ट्रैक में ये खड़ा है वहां भी कुछ आवाज आ रही है। अचानक से इसने देखा कि एक और ट्रेन काल बनकर इसके सामने आ चुकी है। किस्मत का धनी पवन का दिमाग काम कर गया और इसने अपनी पत्नी का हाथ घसीटकर ट्रैक से कूद गया। ये बस एक सेकंड का फासला था और ट्रेन सामने से लोगों को काटते हुए गुजर गई। किस्मत ने इसको पूरे परिवार के साथ बचा लिया। दोस्तों, आपको क्या लगता है, किस्मत इस धरती पर काम करती है या नहीं? कमेंट में अपनी राय दें। हर अपडेट के लिए मुझे फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।